ऐसी कौन सी चीज है जो करनी भी है पर करने से डर भी लगता है? टीवी पे हॉरर शो देखना। याद है कैसे कंबल में छुप छुप के डरावने सीन देखा करते थे, और जब सीरियल खत्म हो जाता और सोने की बारी आती तब ऐसा लगता था कि भूत अब आया कि तब। और इसी चक्कर में अपने जानी दुश्मन भाई बहन से भी दोस्ती कर बैठते ताकि एक दूसरे के साथ चिपक के सो सके। जैसे तैसे नींद आई ही होती कि पता नहीं क्यों सुसु आ जाता। बड़ी हिम्मत कर उठ के वॉशरूम तो चले जाते पर हल्के होते ही भागते हुए बेड की ओर आते जैसे भूत तो आप ही का पीछा कर रहा हो। एंड गेस व्हाट, इस पकड़म पकड़ाई में भूत आपको कभी नहीं पकड़ पाता। बाय द वे, मुझे सबसे ज्यादा डर आहट सीरियल से लगता था।